हाल चाल है आप सबका। ये मेरी पहली वीडियो है यूट्यूब पर, मेरे टेक एट मैक्स चैनल के लिए। आज मैं आपके लिए एक अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ जो मैंने अली एक्सप्रेस से मंगवाई है। प्रोडक्ट जैसे पाकिस्तान में आप लोग मंगवा सकते हैं, कोई भी प्रोडक्ट इतना मुश्किल नहीं है। अली एक्सप्रेस पे जस्ट ऑर्डर करना होता है आपको, और ये आपको विद इन 20 to 30 डेज़ में आ जाती है। वैसे इनका मिनिमम टाइम होता है 20 to 60 डेज़, लेकिन मुझे तो विद इन ऑलमोस्ट 25 डेज़ में मिल गई मुझे प्रोडक्ट। ये मैंने डिस्काउंट पे ऑर्डर की थी जब इनका कोई सेल लगी हुई थी। ये अनबॉक्सिंग है इसकी। तो मैं पहले आपको बताना चाहता हूँ ये क्या चीज़ है। ये एक चलें पहले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। काफ़ी प्रोटेक्शन थी ताकि कोई डैमेज ना हो जाए किसी भी किस्म का। ओके, ओके, एज यू नो Bluetooth and it's a wireless hand freeze. पैकिंग इज गुड, अच्छी पैकिंग है, काफ़ी यूनिक पैकिंग है। ओके, लेट मी सॉर्ट आउट कैसे खोलेंगे ये। ओके, सी हियर इज। ओके, आई थिंक ये हैव टू चेंज, नाइफ चेंज करनी पड़ेगी। ओके, सो हियर इट इज़। काफ़ी मेहनत के बाद फाइनली। ओके, नाइस पैकेजिंग। So here it is, some paperwork. कौन पढ़ता है इन्हें। Let's move on to the product. So here it is, very unique packaging. I will tell you कि एंड पे कि मुझे कितने की कॉस्ट की है। ओके, तो let me open it. Oh, these are the entries. काफ़ी गुड क्वालिटी की हैं, रबर बहुत अच्छा है इनके। जो आपको यहाँ से शायद ही ऐसी चीज़ मिले इतनी रीज़नेबल प्राइस में। इट कॉस्ट मी अराउंड $10 और फ्री शिपिंग। और क्या चाहिए आज के ज़माने में। दीज आर सम अदर स्टफ, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की हैं। अब लेट्स मूव ऑन टू ये अदर स्टफ। सो दीज आर आई थिंक डाटा केबल, चार्जिंग केबल होगी। यस इट इज़। ओके, लेट मी ओपन इट। ऑल्सो वेरी गुड क्वालिटी, यहाँ से नहीं मिल सकती हर आपको ये इस क्वालिटी की केबल। ओके, गुड क्वालिटी, रेफ़र के यार आप ज़रूर लें। अभी वैसे ओरिजिनल प्राइस की $15 है, अगर आप अभी लेंगे इसे अली एक्सप्रेस से। मैंने तो ये $10 में ली थी। आई हैव गुड एक्सपीरियंस, इट्स माई फर्स्ट टाइम। सो पीस आउट।